ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਵਨੀਤ ਸਹਿਗਲ ਸੀਨੀਅਰ ਨਿਊਰੋ ਫਿਜ਼ੀਸ਼ੀਅਨ ਅਮਨਦੀਪ ਮੈਡ ਸਿਟੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਨਿਊਰੋਲੋਜੀਕਲ ਡਿਸਆਰਡਰਸ ਯਾਨੀ ਕਿ ਦਿਮਾਗ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੀ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਲਈ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਮੁਹਿੰਮ ਛੱਡੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਤਹਿਤ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਐਪੀਲੈਪਸੀ ਯਾਨੀ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿ ਮਿਰਗੀ ਅਸੀਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤਾ ਸੀ ਅੱਜ ਦਾ ਆਪਣਾ ਟੋਪਿਕ ਆਫ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਸਟਰੋਕ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬ੍ਰੇਨ ਅਟੈਕ ਜਾਂ ਪੈਰਾਲਾਈਜ਼ ਅਟੈਕ ਜਾਂ ਅਧਰੰਗ ਵੀ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਸੋ ਕੀ ਮੋਸਟ ਫ੍ਰੀਕੁਐਂਟਲੀ ਆਸਕ ਕੁਐਸਚਨਸ ਹੈਗੇ ਆ ਸਟਰੋਕ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਵੱਟ ਇਜ਼ ਸਟਰੋਕ ਪਹਿਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਵੱਟ ਇਜ਼ ਸਟਰੋਕ ਔਰ ਬ੍ਰੇਨ ਅਟੈਕ ਔਰ ਪੈਰਾਲਾਈਸਿਸ ਇਹ ਸਟਰੋਕ ਇੱਕ ਦਿਮਾਗ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਦਿਮਾਗ ਦਾ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੁਣ ਡਿਪੈਂਡਿੰਗ ਅਪੋਨ ਉਸ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਕੀ ਫੰਕਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਹਿੱਸਾ ਬੋਡੀ ਦੇ ਕਿਸ ਪਾਰਟ ਨੂੰ ਨਿਯੰਤਰਣ ਕਰਦਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲੱਛਣ ਆਉਂਦੇ ਹੈ ਸੋ ਦੂਜਾ ਕੁਐਸਚਨ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵਟ ਆਰ ਦਾ ਡਿਫਰੈਂਟ ਟਾਈਪਸ ਆਫ ਸਟਰੋਕਸ ਬਰੋਡਲੀ ਸਟਰੋਕ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵਨ ਇਜ਼ ਇਸਕੀਮਿਕ ਸਟਰੋਕ ਵਨ ਇਜ਼ ਹੈਮਰੇਜਿਕ ਸਟਰੋਕ ਹੈਮਰੇਜਿਕ ਸਟਰੋਕ ਮਤਲਬ ਜਦੋਂ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੂਨ ਦੀ ਨੜੀ ਫਟ ਜਾਵੇ ਇਸਕੀਮਿਕ ਸਟਰੋਕ ਮਤਲਬ ਜਦੋਂ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੂਨ ਦੀ ਨੜੀ ਬਲੋਕ ਹੋ ਜਾਏ ਔਰ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਕਿਸੇ ਹਿੱਸੇ ਨੂੰ ਖੂਨ ਨਾ ਜਾਵੇ ਔਰ ਉਹ ਹਿੱਸਾ ਡੈਡ ਹੋ ਜਾਏ ਇਸਕੀਮਿਕ ਸਟਰੋਕ ਕੰਸਟੀਟਿਊਟਸ 85% ਆਫ ਆਲ ਸਟਰੋਕਸ ਮਤਲਬ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ 80 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 85% ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਟਰੋਕਸ ਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਇਸਕੀਮਿਕ ਸਟਰੋਕਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸੋ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੋਮਨ ਹੈਗਾ ਹੈਮਰੇਜਿਕ ਸਟਰੋਕ ਨੂੰ ਸੋ ਆਪਣਾ ਦੈਨ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਟਰੋਕ ਯਾਨੀ ਕਿ ਬ੍ਰੇਨ ਅਟੈਕ ਬਾਰੇ ਜਾਣਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੀ ਕਿਉਂ ਹੈ ਤਿੰਨ ਕਾਰਨਾਂ ਕਾਰਨ ਕਿਉਂਕਿ ਸਟਰੋਕ ਇਜ਼ ਦਾ ਮੋਸਟ ਕੋਮਨ ਕੌਜ਼ ਆਫ ਡਿਸੇਬਿਲਿਟੀ ਅਪੰਗਤਾ ਦਾ ਮੋਸਟ ਕੋਮਨ ਕਾਰਨ ਸਟਰੋਕ ਹੈ ਦੂਜਾ ਇਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਸੈਕਿੰਡ ਮੋਸਟ ਕੋਮਨ ਕੌਜ਼ ਆਫ ਮੋਰਟੈਲਿਟੀ ਔਰ ਡੈਥ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਹਾਰਟ ਅਟੈਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੌਤਾਂ ਸਟਰੋਕ ਜਾਂ ਜੇ ਬ੍ਰੇਨ ਅਟੈਕ ਦੇ ਕਾਰਨ ਹੁੰਦੀ ਤੀਜਾ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਸਾਲ 15 ਲੱਖ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਟਰੋਕ ਹੁੰਦਾ ਔਰ ਹਰ ਦਿਨ ਅਰਾਊਂਡ 4,000 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 5,000 ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਟਰੋਕ ਹੁੰਦਾ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ 3 ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੈਰਾਲਾਈਜ਼ ਦਾ ਅਟੈਕ ਆਉਂਦਾ ਔਰ ਹਰ 4 ਮਿੰਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦੀ ਸਟਰੋਕ ਨਾਲ ਮੌਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਸੋ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਵੈਰੀ ਅਲਾਰਮਿੰਗ ਫੈਕਟਸ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਾੜੀ ਚੀਜ਼ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਟਰੋਕ ਦੇ ਲੱਛਣਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਿਰਫ 20 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 25% ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਰਵੇ 'ਚ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਸਟਰੋਕ ਦੇ ਲੱਛਣਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਹੈ ਜਦਕਿ ਲਗਭਗ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਛਾਤੀ ਵਿੱਚ ਦਰਦ ਹੋਈ ਜਾਂਦਾ ਮਤਲਬ ਬੰਦਾ ਸੋਚਦਾ ਹਾਰਟ ਅਟੈਕ ਹੋਏ ਭਾਵੇਂ ਹੋਏ ਚੈਸਟ ਪੇਨ ਹੀ ਭਾਵੇਂ ਗੈਸ ਦੇ ਕਾਰਨ ਹੁੰਦੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਚੈਸਟ ਟੈਂਡਰੈਂਸ ਦੇ ਕਾਰਨ ਹੁੰਦੀ ਹੋਵੇ ਸੋ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਗਰੂਕਤਾ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਇਹ ਇਮਿਊਨ ਛੱਡੀਏ ਸੋ ਦੈਨ ਚੌਥਾ ਕੁਐਸਚਨ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਵਟ ਆਰ ਦਾ ਸਿੰਪਟਮਸ ਆਫ ਸਟਰੋਕ ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਪਹਿਚਾਣਾਂਗੇ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਸਟਰੋਕ ਆਇਆ ਸਟਰੋਕ ਇੱਕਦਮ ਹੁੰਦਾ ਜਕਦਮ ਹੁੰਦਾ ਇਟਸ ਵੈਸਕੁਲਰ ਈਵਨ ਸੋ ਜਕਦਮ ਸਰੀਰ ਦਾ ਇੱਕ ਪਾਸਾ ਚੱਲਣਾ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਏ ਜਾਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਜਾਏ ਜਕਦਮ ਇੱਕ ਪਾਸਾ ਸੁੰਨ ਹੋ ਜਾਏ ਸਰੀਰ ਦਾ ਇੱਕ ਪਾਸਾ ਸੁੰਨ ਹੋ ਜਾਏ ਜਾਂ ਤੀਜਾ ਜਕਦਮ ਬੋਲਣ ਦੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਆਵੇ ਜਾਂ ਪੁੱਠਾ ਸਿੱਧਾ ਬੋਲੇ ਜਾਂ ਗੱਲ ਸਮਝਣਾ ਬੰਦਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਪਾ ਰਹੇ ਚੌਥਾ ਅਕਿਊਟ ਔਨਸੈਟ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਔਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ਰੀਰ ਜਕਦਮ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਪੰਜਵਾਂ ਚੱਕਰ ਆਉਣੇ ਔਰ ਚੱਲਣ ਦੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਆਉਣੀ ਨਾਲ ਦੋ ਦੇਖ ਰਹੇ ਬੈਲੈਂਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਉਣੀ ਛੇਵਾਂ ਇੱਕ ਜਾਂ ਦੋਨੋਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਸ਼ਨੀ ਚਲੇ ਜਾਣੀ ਔਰ ਕਈ ਵਾਰ ਜਿਵੇਂ ਸਭ ਰੈਕੋਰਡ ਹੈਮਰੇਜ ਵਿੱਚ ਮਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਜਕਦਮ ਸਿਰ ਦਰਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬੰਦਾ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਸੀਗੇ ਸਟਰੋਕ ਦੇ ਮੇਨ ਲੱਛਣ ਸਿਮਟਮਸ ਹੁਣ WHO ਨੇ ਨਿਮੋਨਿਕ ਵੀ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਫਾਸਟ ਉਹਨੂੰ ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੋਡੀਫਾਈ ਕਰਕੇ ਬੀ ਫਾਸਟ ਕਰਤਾ ਬੀ ਫਾਸਟ ਮਤਲਬ ਬੈਲੈਂਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਈ ਮਤਲਬ ਆਈ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਅੱਖ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਜਾਣੀ ਫੇਸ ਮਤਲਬ ਮੂੰਹ ਟੇਢਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਏ ਮਤਲਬ ਆਮ ਵੀਕਨੈਸ ਜਾਂ ਲੈਗ ਵੀਕਨੈਸ ਐਸ ਮਤਲਬ ਸਪੀਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਬੋਲਣ ਦੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਆਉਣੀ ਔਰ ਟਾਈਮ ਮਤਲਬ ਫਟਾਫਟ ਤੁਸੀਂ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਇੱਕ ਸਟਰੋਕ ਰੈਡੀ ਹੋਸਪਿਟਲ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੋ ਸੋ ਇਹ ਨਿਮੋਨਿਕ ਹੈਗਾ ਬੀ ਫਾਸਟ ਸੋ ਫਿਰ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਆਉਂਦਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਟਰੋਕ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣਾ ਹੈ ਸੋ ਵਟ ਆਰ ਦਾ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰਸ ਫੋਰ ਸਟਰੋਕ ਸੋ ਦੇਰ ਆਰ 2 ਟਾਈਪਸ ਆਫ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰ ਸਟਰੋਕ ਇੱਕ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੋਡੀਫਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੋਡੀਫਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੁਣ ਕਿਹੜੇ ਫੈਕਟਰ ਜਿਹਨੂੰ ਮੋਡੀਫਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਉਮਰ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਉਮਰ ਵਧੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸਟਰੋਕ ਦਾ ਇੰਸੀਡੈਂਸ ਵਧੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਬਟ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਰਾਊਂਡ 20% ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੈਰਾਲਾਈਜ਼ ਦਾ ਅਟੈਕ 50 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸੋ ਆਲਦੋ ਇੰਸੀਡੈਂਸ ਉਮਰ ਨਾਲ ਵਧੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਪਰ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ
यंग लोगों में स्ट्रोक हो रहे हैं। सेकंड सेक्स, फीमेल्स में ज्यादा चांस है पैरालाइज अटैक आने दे एज कंपेयर टू मेल्स। तीजा, स्पेशली कुछ रेसिस होंगी है, एथनिक रेसिस में ब्लैक्स होंगे है, उन्होंने भी स्ट्रोक के चांसिस ज्यादा होंगे एज कंपेयर टू वाइट पीपल। सो इस नॉन मोडिफाइबल, यू कैन मोडिफाई इट, एक होंगे मोडिफाइबल जो तुम चेंज कर सकते हो, और सब तो पहले है ब्लड प्रेशर, दूजा है शुगर, तीजा है कोलेस्ट्रोल लैवल, हाई कोलेस्ट्रोल लैवल, चौथा है स्मोकिंग, पंजवा है हार्ट दी डिजीज लाइक एट्रल फिब्रिलेशन, रिदम इररेगुलर होनी, लेफ्ट वेंट्रिकल थ्रोम्बस होना, या होर कुछ हार्ट दी प्रॉब्लम्स होंगे जिन्हें ब्रेन के स्ट्रोक के चांसिस बढ़ते हैं। एंड छेवा, जो आज की डेट से बहुत ज़्यादा कॉमन बढ़ी जाता है, ओबेसिटी, लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटी, लैक ऑफ एक्सरसाइज। इनफैक्ट 2020 जो वर्ल्ड स्ट्रोक डे सीगा, और मोटो भी ये पेशेंट को समझाओ कि लेट्स मूव, फिजिकली मूव कर करिए, ऐसी फिजिकल एक्टिविटी करने स्ट्रोक के चांसिस घटते हैं। सो ये सारे सीगे स्ट्रोक के रिस्क फैक्टर्स, बहुत मोडिफाइबल एंड नॉन मोडिफाइबल। फिर अगला क्वेश्चन आता डॉक्टर साहब कि जे किसी ने स्ट्रोक होता है डायग्नोस किमें करते हैं। सो स्ट्रोक असं किमें डायग्नोस करते हैं, असं डायग्नोस करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ सिमटम्स एंड स्पेशली न्यूरो इमेजिंग, सीटी स्कैन या एमआरआई करके करते हैं। बड़े लोग क्वेश्चन पूछते हैं डॉक्टर साहब कि तुम सीटी स्कैन एमआरआई क्यों कराते हो इस पेशेंट्स में। सीटी स्कैन एमआरआई से इसलिए कराने ताकि देखने वास्ते कि तुम जो स्ट्रोक है किस प्रकार का है, वो इस्कीमिक स्ट्रोक है, वो हैमरेजिक स्ट्रोक है, वो किस प्रकार का स्ट्रोक है। हाँ, क्लीनिकली कई बार असं डिफरेंशिएट कर देने, देयर आर वेरी स्केल्स, बट 100% सेंसिटिविटी सीटी स्कैन एमआरआई की है। सो इसलिए वो कराना जरूरी है टू डिफरेंशिएट बिटवीन इस्कीमिक एंड हैमरेजिक स्ट्रोक, क्योंकि दोनों की दवाइयां बिल्कुल ही अलग अलग है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि स्ट्रोक, कई बार मैं फोन आता है कि डॉक्टर साहब एनजी सिमटम आया, स्ट्रोक के सिमटम आया, की करिए। देखो जो स्ट्रोक के सिमटम आया, पैनिक कुछ नहीं करना, सब तो पहले पैनिक नहीं करना, रिकोगनाइज स्ट्रोक सिमटम्स, और उस तो बाद तुसी साड़ी स्ट्रोक हेल्पलाइन नंबर अमन दी मेडिसिटी में फोन कर सकते हो। और नहीं जो तुम दूर है कितने तो तुम किसी ऐसे हॉस्पिटल जा सकते हो जिथे इन हाउस न्यूरो फिजिशियन हो और इन हाउस ही सीटी स्कैन एमआरआई हो, ताकि फटाफट स्ट्रोक डायग्नोस किया जा सके, उसके प्रकार को डायग्नोस किया जा सके, उसका इलाज किया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि ये ट्रीटमेंट की होती है स्ट्रोक। हम स्ट्रोक की ट्रीटमेंट से पहले असं लगना बहुत जरूरी है कि किस प्रकार का स्ट्रोक है, इस्कीमिक स्ट्रोक है, हैमरेजिक स्ट्रोक है। हैमरेजिक स्ट्रोक है तो असं सिंपल बीपी को कंट्रोल करना है, दिमाग का जो प्रैशर वध्या उसे कंट्रोल करना है। तो जे कोई सानू कारण लगना है कि यह क्यों ब्रेन हैमरेज हुई है, कोई नाली तो नहीं सी फटी, कोई थैली तो नहीं सी जी फटी हुई, कोई एवी मालफॉर्मेशन डेवलपमेंटल मालफॉर्मेशन तो नहीं सी। तो जे इस्कीमिक स्ट्रोक है तो फिर असी 4.5 घंटे के एक टीका लगता है जिन्होंने बोलते हैं असं एल्टीप्लेस, क्लोट बस थरैपी जी होंगी है, थ्रोम्बोलिटिक थरैपी होंगी है, वो टीके जी दिमाग की नाड़ी जी ब्लो गई होंगी खुल जाती, वो टीका सिर्फ 4.5 घंटे ही लगता है। मैं एक जरूर गल समझावगा कि तुम 4.5 घंटे की वेट ना करो, क्योंकि वो टीका जिनी जल्दी लगाओगे उन्ना ही वधिया और असर होएगा। जिन्ना असर वो टीके का पहले 90 मिनट में होंगे, 1.5 घंटे होता है, उस बाद असर अधा रह जाता है। सो डोंट वेट फॉर 4.5 आवर्स। अजकल इंडियन टीका टिनेक्टेस भी आ गया जो सस्ता है, जो विदिन 3 आवर्स लगता है, तुम वह भी यूज कर सकते हैं। एक बड़ी इंपोर्टेंट क्वेश्चन लोग पूछते हैं कि स्ट्रोक के टाइम क्यों इंपोर्टेंट है। इनफैक्ट एक बहुत वड्डी फ्रेज है कि टाइम इज ब्रेन, वो इसलिए है क्योंकि जो थोड़ी 1 मिनट भी दिमाग की नाड़ी ब्लॉक होंगी है तो 20 लाख सैल मर जाते। सो एक मिनट कीमती है, सो डोंट वेस्ट टाइम। सो इस तो अगला क्वेश्चन आता है कि डॉक्टर साहब फिर नॉर्मली लोग की गलतियां करते हैं, जो मैं पाया अपने पिछले 10 साल के एक्सपीरियंस से लोग की गलतियां करते हैं। एक तो सब तो पहले गलती करते हैं स्ट्रोक के सिमटम्स उन्होंने पता नहीं होते, इसलिए स्ट्रोक रिकोगनाइज नहीं करते, वो घर बैठे रहते। दूजा, जो उन्होंने पता भी चल जाए स्ट्रोक है तो डॉक्टर से क्लीनिक चले जाते, क्लीनिक के बाद वेटिंग लग जाते हैं, क्योंकि उन्होंने रियलाइज नहीं होता कि टाइम बहुत अमाउंट है। या कई बार डॉक्टर भी उन्होंने सीधी MRI भेज देंगे, हम सीधी MRI भी तुम्हें पता कि रश हों है, वो पेशेंट की बारी आती है 5-6 घंटे बाद, उन्नी देर तक थोड़ा जरा गोल्डन पीरियड है 4.5 घंटे वो निकल जाते। इसलिए मैं इसमें एम्फोसाइज कराँगा कि जो तुम लगे कि स्ट्रोक पेशेंट स्ट्रोक है तो डोंट वेस्ट टाइम एट होम, गो टू दैट होस्पिटल जिदे इन हाउस सीटी स्कैन है, इन हाउस MRI है, और अंदर ही
न्यूरोफिजिशियन अवेलेबल है ताकि थोड़ा टाइम बचाया जा सके। जो थोड़ा टाइम बचाएगा तो न्यूरोन्स बचेंगे, थोड़े दिमाग के सैल बचेंगे, तो थोड़ी रिकवरी के चांसिस वधनगे, थोड़ी डिसेबिलिटी के चांसिस घटेंगे। सो अगला क्वेश्चन की है, अगला क्वेश्चन है डॉक्टर साहब असी इस स्ट्रोक को किवें प्रिवेंट कर सकते हैं। सो व्हाट इज वो कैन वी प्रिवेंट द स्ट्रोक। प्रिवेंशन का काम बड़ा आसान है, पहचानो थोड़े रिस्क फैक्टर्स की है, उन्होंने कंट्रोल करो। जो तुम शुगर है शुगर को कंट्रोल करो, जो ब्लड प्रेशर है ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करो, जो तुम सिगरेट शराब ज़्यादा पीते हो सिगरेट बिल्कुल बंद कर दो, एंड कट डाउन ऑन योर अल्कोहल आल्सो। ठीक है, जो थोड़े कोलेस्ट्रोल ज़्यादा उन्होंने पूरा इलाज करो। जो तुम मोटे हो तो प्रॉपर 30 मिनट ब्रिस्क वॉक कराया करो, फिजिकल एक्टिविटी करनी शुरू करो, पतले होवो। सो प्लस ये डॉक्टर्स को सलाह लो, डॉक्टर्स तुम सेकेंडरी प्रिवेंशन लिए कुछ खून पतले करने वाली गोली देंगे इनकेस ऑफ इस्कीमिक स्ट्रोक। हूँ एक खून पतले करने गोलियां भी बड़े प्रकार की होंगी, हम किसी एक गोली चलती है, किसी दो चलती है, किसी तीन चलती है कंबीनेशन के। ठीक है, कोई एंटी प्लेटलेट किसी चाहिए, किसी एंटी कोगुलेंट चाहिए, ये तुम्हें एक न्यूरो फिजिशियन ही दस पाएगा कि तुम कि देर लिए डबल एंटी प्लेटलेट चाहिए है, कि देर लिए सिंगल एंटी प्लेटलेट चाहिए या तुम एंटी कोगुलेंट चाहिए है। इसलिए एक बार जो तुम स्ट्रोक होंगे और प्रिवेंशन तो प्रिवेंशन बहुत जरूरी है ताकि दूजा रिकरेंट स्ट्रोक ना हो सके, उस वास्ते भी न्यूरो फिजिशियन मिलो, लेट ना करो। बिकॉज स्ट्रोक सब तो ज्यादा डिसेबल करता है बंदे, सब तो ज्यादा विकलांगता अपंगता स्ट्रोक ही करता है। सो जान तो पहले एक होर क्वेश्चन मैं कल किसी ने पेशेंट ने पूछा कि सर व्हाट इज टीआई, ट्रांसजेंड इस्कीमिक अटैक की होंगे। उन्होंने ट्रांसजेंड इस्कीमिक अटैक होया सीगा, वो घर बैठा रहा, उस तो बाद वो बाबा जी को चले गए, उन्होंने कोई पुड़ी पुड़ी खवाई, उस तो बाद कल उन्होंने पूरा पैरालाइज अटैक हो गया। हूँ ट्रांसजेंड इस्कीमिक अटैक होंगे जिस विच बंदे का एक पासा कमजोर हो जाता है पर विद इन 24 आवर्स ठीक हो जाता है, शरीर का एक पासा 24 घंटे विद कमजोर हो जाता है और विद इन 24 आवर्स ठीक हो जाता है। ज्यादातर लोगों का एक या दो घंटे में कमजोर हो जाता है। हूँ होंदा की है, होंदा है कि दिमाग की नाड़ी कुछ देर लिए ब्लॉक हुई, वो दिमाग के सिरे काम करना बंद किया और फॉर्चुनेटली लकीली अपने आप ही दिमाग की नाड़ी खुल गई, जिन्हें उन्होंने सिमटम्स रिकवर कर गया वो ठीक हो गया। हूँ ये पेशेंट बड़े लकी पेशेंट होंगे है, ये सारे मौका नहीं मिलता, रब है मौका सिर्फ 10 to 15% लोगों को मिलता। सो स्ट्रोक्स आर प्रोसीडेड बाय टीएज इन ओनली 10 to 15% ऑफ पेशेंट, ये 10 to 15% पेशेंट्स नू ये जो रब ने उन्होंने मौका दिता है यह वेस्ट नहीं करना चाहिए। कोई अफीम जुती संघाना बाबा जी को जाने की लड़ नहीं, सिंपल तुम डॉक्टर को जाओ उन्होंने कहो कि मैं ये चीज़ हुई सी, मैं स्ट्रोक मिनी स्ट्रोक या टीआई होया, मैं इलाज करो, वो डॉक्टर तू फिर उस तो बाद देखेगा कि थोड़ा रिस्क फैक्टर की है, थोड़ा रिस्क फैक्टर कंट्रोल करेगा, तो खून पतले की दवाइया दे स्टार्ट करेगा डिपेंडिंग ऑन योर रिक्वायरमेंट। सो टीआई के पेशेंट मैं स्पेशली मैं दसना चाहना है कि अपन जो अपने मौका दिता उन्होंने वेस्ट ना करो। सो लास्टली व्हाट इज द टेक होम मैसेज, टेक होम मैसेज पहला यह है कि स्ट्रोक के सिमटम्स को रिकोगनाइज करो। आज की डेट से स्ट्रोक के सिमटम्स की जागरूकता बहुत लोगों को घट है, इन्हों बताओ कि सारे दसो कि इस स्ट्रोक के लक्षण है। दूजा जो स्ट्रोक किसी लगता हो गया तो उन्होंने एज ए होस्पिटल लैके जाओ, जो अंदर ही सीटी स्कैन MRI अवेलेबल है, नाले अंदर ही न्यूरो फिजिशियन अवेलेबल है ताकि थोड़ा जल्दी तो जल्दी इलाज हो सके। जिन्ना जल्दी इलाज होगा उन्ने ही चांसिस थोड़ी डैथ दे और डिसेबिलिटी दे अपंगता दे विकलांगता दे घट जाएंगे। एंड तीजा मेरा बेनती हैगी है कि जे पेशेंट TI होया जरा पैरालाइज अटैक अपने आप 24 घंटे में ठीक हो गया है, उन्होंने ये बेनती है कि वो अपना टाइम वेस्ट ना करे, वो जल्दी से जल्दी अपने डॉक्टर को मिलकर अपनी दवाइयाँ स्टार्ट करे ताकि उन्हें दूजा अटैक आ ही ना। शुक्रिया, सत श्री अकाल। हूँ असी नैक्सट अपनी मुहिम के तहत अपना नैक्सट टॉपिक ऑफ डिस्कशन होएगा हेडेक सिर दर्द। थैंक यू।